ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਗਗਨਦੀਪ ਕੌਰ ਗੁਲਾਟੀ ਫਰੋਮ ਵੀਵਿੰਗ ਡ੍ਰੀਮਸ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਕਾਵਿਆ ਕੋਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਯੂ ਆਲ ਆਰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਟੂਡੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀਜ਼ ਤੋਂ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਵਿਆ ਗੋਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਜਿਹਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਉਹ ਕਾਵਿਆ ਗੋਸ਼ਟੀ ਵਿਦ ਨਿਊ ਸਪੀਕਰਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਐਂਡ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਵੈਲਕਮ ਆਲ ਦ ਸਪੀਕਰਸ ਆਲ ਦ ਪੋਇਟਸ ਫੋਰ ਟੂਡੇ ਲੈਟ ਮੀ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਦੈਮ ਆਲ ਟੂ ਯੂ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ ਡਾਕਟਰ ਨਿਸ਼ਾ ਭਾਰਤ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਦ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਐਮ ਸੀ ਐਮ ਡੀ ਏ ਵੀ ਕਾਲਜ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਡਾਕਟਰ ਮੰਜੂ ਮਿਠਾ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਐਚ ਓ ਡੀ ਫਿਜ਼ਿਕਸ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਮਹਿੰਦਰਾ ਕਾਲਜ ਪਟਿਆਲਾ ਡਾਕਟਰ ਨਵੀਲਾ ਸੱਤਿਆਦਾਸ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਐਕਸ ਐਚ ਓ ਡੀ ਫਰੋਮ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਮਹਿੰਦਰਾ ਕਾਲਜ ਪਟਿਆਲਾ ਐਂਡ ਦ ਹੋਸਟ ਫੋਰ ਟੂਡੇ ਵੁੱਡ ਬੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਦਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਅਗੇਨ ਫਰੋਮ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਫੋਰ ਗਰਲਸ ਪਟਿਆਲਾ ਸ਼ੀ ਇਸ ਮਿਊਜ਼ਿਕੋਲੋਜਿਸਟ ਐਂਡ ਅ ਪੋਇਟਿਸਟ ਹਰਸੈਲਫ ਨਾਓ ਆਈ ਵੁੱਡ ਰਿਕੁਐਸਟ ਦੇ ਮੋਲ ਟੂ ਜੁਆਇਨ ਅਸ ਐਂਡ ਵਨ ਬਾਈ ਵਨ ਦੇ ਆਲ ਵੁੱਡ ਬੀ sharing their points with you. Dr. Devinder, Sat Sri Akal ji, you're welcome to the show. Thank you, Dr. Gulati. Dr. Nisha, you're welcome to the show, Sat Sri Akal ji. Thank you, ma'am. Thank you very much. Dr. Nivina, Sat Sri Akal ji, you're welcome to the show. Namaskar ji, bahut bahut shukriya. Dr. Manju, you're welcome to the show. Sat Sri Akal ji. Namaste, Sat Sri Akal. So I think we already have many. You all are welcome. We already have many, many people watching us from throughout the globe. So now I would request Professor Devinder to please take the show forward. ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰੋਗੇ ਐਂਡ ਦੈਨ ਵੀ ਆਲ ਵਿਲ ਬੀ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਅਪਰ ਓਕੇ Namaskar, Adab, Sat Sri Akal. First of all, I would like to request Madam Nisha Bhardwaj ji to introduce herself. Okay, ma'am. I am Dr. Nisha Bhargav, Principal Meher Chand Mahajan DAV College for Women. And I am a PhD in economics and my area of research is energy economics. Kavita jehdi hai, main shauk de taur te likhdi hai. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਗਗਨਦੀਪ ਕੌਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਪੋਇਟੀਕਲ ਸਿੰਪੋਜ਼ੀਅਮ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਰਟ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਨਵੇਂ ਆਪਣੇ ਵਰਗੇ ਕਵੀਆਂ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਾਇਆ ਆਈ ਐਮ ਰੀਅਲੀ ਗ੍ਰੇਟਫੁਲ ਫਾਰ ਦੈਟ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਹਿਅਰ ਨਿਸ਼ਾ ਮੈਮ ਮੈਂ ਵੀ ਐਮਸੀਐਮ ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਹੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ 11th ਕੰਡੀ ਕੋ ਮੋਨਸ ਯੈਸ ਯੈਸ ਰਾਦਰ ਆਈ ਸ਼ੁਡ ਹੈਵ ਮੈਂਸ਼ਨਡ ਦੈਟ ਦੈਟ ਡਾਕਟਰ ਗਗਨਦੀਪ ਕੌਰ ਇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਇਲਸਟ੍ਰੀਅਸ ਅਲੂਮਨਾ ਆਫ ਮਹਿਚੰਦ ਮਹਾਜਨ ਡੀ ਏ ਕਾਲਜ ਹਾਂ ਵੈਰੀ ਅਕੰਪਲਿਸ਼ਡ ਵਿਦ ਵੇਰੀਡ ਇੰਟਰਸਟ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਇਨਟੂ ਸੋ ਮੈਨੀ ਥਿੰਗਸ ਵੀ ਆਰ ਰੀਅਲੀ ਪ੍ਰਾਊਡ ਆਫ ਹਰ Thank you so much, ma'am. And this time we met on the alumni meet also. Bahut acha lagda college to leke because I did my graduation in 1995 become honors. Te hun inne saal baad jab college aayi the, to unno mile the bahut zyada acha lagta hai. Thank you so much. It's our honor and privilege to have you back. Thank you very much. Now I will request Dr. Navila Satyadas to introduce herself. Before we start, give your introduction. Sabhi ki को मैं अपना हार्दिक नमस्कार और मेरा नाम नवीला सत्यादास मैंने एमफिल पीएचडी पंजाब यूनिवर्सिटी से की है और मैंने अपना करियर एज लेक्चरर कोटला से शुरू किया था और वहाँ 14 साल काम किया और उसके बाद में मैं यहाँ पटियाला में ट्रांसफ़र हुई 8 साल मैंने जीसीजी मैडम के साथ जहाँ संगीत के मैडम बैठे हैं उनके साथ काम किया है 2000 तक और उसके बाद मैंने 10 साल महिंद्रा कॉलेज में एज एच ओ डी हिंदी डिपार्टमेंट की मैं रही हूँ और कविता लिखना मेरा शौक़ रहा है बहुत बहुत पहले से लेकिन पढ़ने का मौका मुझे बहुत बाद में जब मैं कॉलेज पंजाब यूनिवर्सिटी में थी वहाँ से मैंने अपनी शुरुआत की थी पढ़ने की
और वो मेरा पहला मौका था, जबकि मैं लिखती बहुत पहले से थी। अभी मैंने मेरी दो किताबें काव्य संग्रह इसमें आ चुके हैं, और आज आपने जो मुझे यहाँ पर कविता पाठ का मौका दिया है, मैं आपके चैनल का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने मुझे यहाँ पर आमंत्रित किया और मुझे अपनी कविता पढ़ने का सुअवसर दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू जी, इट्स एन ऑनर फॉर अस। हम भी सुनेंगे आपकी कविता, सबको सुनाएंगे, बहुत अच्छा लगेगा। जरूर जरूर। डॉक्टर मंजू मिड्डा जी, डॉक्टर मंजू मिड्डा प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। I am Manju Mitra, working as associate professor in Government Mahindra College Patiala for the last 26 years, but I am teaching physics since last 34 years. And I am not really into the poetry writing, but all friends they encouraged me to write something, so I just dabble with the pen. बहुत अच्छा नहीं लिखा होएगा, but कहते हैं ना कि महफिल के बीच कुछ श्रोते भी चाहिए होते हैं, सो आई टोल्ड दविंदर मैम के एक बहुत अच्छा जो श्रोता चाहिए थे, आई एम देयर, जेड़ा के खूबसूरत वाह-वाह कर सके। नो मैडम, यू आर राइट सो वेल। सो वही गल है ना कि हरेक व्याह ते जान लग गया, इको सूट पाके जान दा दिल नहीं करदा, साडे कोल ते गिने चुने ही होंदे। सो कांट don't consider myself to be appropriate for this साहित्य के प्रति आपकी भावनाएं बहुत होती हैं, भावना जो है वो बहुत महत्वपूर्ण होती है। आपने कितना लिखा, कितना ज्यादा लिखा या कितना कम लिखा, ऐसा नहीं है, बहुत से लोग हैं। इन कहानियों से हमने देखा है कि मैडम जानते हैं कि वो पूरे विश्व में प्रसिद्ध हो गई। सुभद्रा कुमारी चौहान है जो एक कविता से झांसी की रानी से प्रसिद्ध हो गई। बात ये नहीं है कि कितना कम लिखा या ज्यादा लिखा, आपने कैसा लिखा। एग्जैक्टली ओके, लेट मी इंट्रोड्यूस मायसेल्फ। मैं तो नहीं सकती बिकॉज़ मेरी इतनी पुरानी थैंक यू मैडम मंजू मिड्डा, थैंक यू डॉक्टर नवीला, थैंक यू डॉक्टर निशा जी। लेट मी इंट्रोड्यूस मायसेल्फ, हालांकि दो बार पहले भी आई हैव इंट्रोड्यूस्ड मायसेल्फ ऑन दिस प्लेटफॉर्म, but for the new people who are joining us today, so I will say a brief introduction of mine, otherwise repeating itself it will be boring, and I don't want my viewers to be bored with the introduction again and again, and I want maximum time should be given to the poetry. But my brief introduction is that I am a retired professor. I am retired as professor music instrumental and HOD music instrumental from the Government College. And I am still in touch with my students because of my books. I have written more than 20 books for the research students and for the graduate level students for the colleges also. And not unnecessary to mention that I'm still in touch with my students. I feel honored to be in touch with my students, and that is the biggest award for me, the love of my students and the love of my readers of my books. And I'm very thankful to you, Dr. Gagandeep Kaurji, that you have given me a place in your book. You yourself are such a good writer. You have written 3 books and at the world level. And one book of yours is, I know, awarded in Australia. And now you have chosen 50-60, as you have mentioned yesterday. You have chosen 50-60 personalities, 6 scholars and intellectuals globally. And you have given me in that place. I'm really feeling honored. And I'm very thankful to you. I really don't know how you find me and how I find you. But we met each other. It's beautiful, and I hope it's going to be a wonderful journey. Wonderful, wonderful journey. Thank you. Beautifully said. Although we haven't met physically, I've just met Dr. Nisha Bhargav ma'am physically. Bakiya to haje mein nahi mili hai gi, but it seems as if we've been knowing each other for so many years now. Hai na? Just we've been talking for maybe Devinder ma'am nal ta meri gal ho rahi hai 7-8 months to gal ho rahi hai, but it looks as if we just know each other so well. And now I think it's time that we take the show forward.
फॉरवर्ड। चलो सबसे पहले मैं आज की शाम के इस प्रोग्राम का आगाज चंद पंक्तियों से करना चाहूंगी। शुक्रिया वीविंग ड्रीम्स हमें बुलाने का, शुक्रिया वीविंग ड्रीम्स, शुक्रिया मैडम गगन हमें बुलाने का, अपने मन की बातें सबको सुनाने का और अपने मन की बातें सब तक पहुंचाने का। शुक्रिया हाजरीन, सभी दर्शकों का भी शुक्रिया, शुक्रिया हाजरीन ऑनलाइन आने का और ऑनलाइन आके हमारा हौसला बढ़ाने का। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। स्वागत है, अभिनंदन है आप सभी पार्टिसिपेंट्स का। आपका परिचय सबसे हो गया है। मैं शुरू करना चाहूंगी एक शास्त्रों में हमारे हमेशा श्लोक है जो रहता है, गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णु गुरुर देव महेश्वरा गुरुर साक्षात पार ब्रह्मा तस्मै गुरुवे नमः। तो मैं इस प्रोग्राम में आगाज में गुरु वंदना जैसे हर प्रोग्राम में जरूरी होती है, मैं नमस्कार करना चाहूंगी जो ऑनलाइन मेरे संगीत गुरु उस्ताद नरेंद्र नरोला जी, वर्ल्ड फेमस आर्टिस्ट, सितार आर्टिस्ट, वो हमारे साथ ऑनलाइन पे हैं और मुझे उनका आशीष मिल गया है। बहुत बहुत नमन सर, सारे वर्ल्ड में उनके शागिर्द फैले हुए हैं और किसी ना किसी तरह अपना वो टाइम अपना स्केड्यूल मैनेज करके अपने अपने शागिर्दों को आशीर्वाद देते रहते हैं। मुझे भी आज उनका आशीर्वाद शुरू से ही मिल गया है, तो बहुत बहुत नमन, बहुत बहुत प्रणाम सर आपको, और उसके लिए मैं बहुत बहुत आभार प्रकट करती हूँ। और कल जो हमारा प्रोग्राम हुआ उसमें बहुत लोग हमारे साथ ऑनलाइन थे उसके साथ बहुत लाइन, और जिनको मैं मेंशन करना बिल्कुल भूल गई या मेंशन नहीं कर पाई क्योंकि हमारे पास टाइम की शॉर्टेज थी। आज मैं शुरू में ही प्रोग्राम के शुरू में सबसे आपसे भी अपने पार्टिसिपेंट से अनुरोध करती हूँ कि कहीं भी आप अपने नियर एंड डियर्स का नेम देखें तो उनको जरूर मेंशन कीजिएगा, क्योंकि भले ही हम एक कविता यहाँ कम पढ़ लें पर अगर व्यूअर्स हमारे साथ हैं, हम उनको एक्नॉलेज करते हैं, अगर व्यूअर्स हमारे साथ हैं तो हमारा ये शो आगे चलेगा, अगर व्यूअर्स नहीं है तो हम भी नहीं हैं। सो मैं शुरू में ही बहुत बहुत थैंक्स करना चाहती हूँ मेरी बहुत अजीज बॉस मिसेस दमनजीत कौर नेगी जी, जो हर समय पूरा टाइम ऑनलाइन रहती है मेरे साथ में, कुरुक्षेत्रा से भोली बहन जी, अमृतसर से वेणुका शर्मा जी जो हमारे साथ रही हैं, मोरिंडा से डॉक्टर हरसिमरन, मलेरकोटला से डॉक्टर ललिता, दिल्ली से डॉक्टर अर्का तारा चक्रवर्ती जो ऑल इंडिया म्यूजिक ग्रुप म्यूजिका की एडमिन हैं, और मेरे ब्रदर भाभी सरदार मनजीत सिंह, भाभी डॉली और वेरी स्वीट नीस एना सिंह, और चंडीगढ़ से दमनदीप कौर, मोहाली से दीप मोहन सिंह एंड कीर्ति जो हमारी मेरी बैकग्राउंड में मेरे सपोर्ट रहते हैं फॉर हैंडलिंग ऑल दिस टेक्निकल थिंग्स, And of course, always my sisters, Mrs. Jasbir Kaur, Mrs. Jaspal Kaur from Mohali, and from America, Mrs. Parvinder Sachdev, and her huge friends group. I'm really very thankful for being with us. And Dr. Rajveer Singh, Dr. Amita Sachdev, and the little kids, Reet, Anshi, and Anna. And I am thankful from Delhi, Gogi Bhenji and Mickey also. And from Canada, viewers are, as you know, कि पहले भी हमें बहुत ज़्यादा पहले ही उनकी wishes मिलनी शुरू हो गई थी. My nephew, Gagandeep Singh and his wife, Sukhmeet Kaur. So I am really, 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 very, very thankful for joining us. और ऑनलाइन बने रहिए, हमें अपना आशीर्वाद देते रहिए सारा टाइम में। एंड वन मोर थिंग आई फॉरगॉट टू, वो अभी फ्लैश हो रहा था, वर्ल्ड फेमस फ्लूट आर्टिस्ट उस्ताद डॉक्टर मुस्तफा हुसैन, वो भी हमारे साथ ऑनलाइन है, शुरू से ही जुड़ गए हैं। आई फील प्राउड इन मेंशनिंग दैट ही कंप्लीटेड हिज PhD अंडर माई सुपरविजन, इन अ वे ही इज माई स्टूडेंट बट ही इज अ वर्ल्ड फेमस आर्टिस्ट ऑफ फ्लूट। सो आई वेलकम यू ऑल, सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस शो पे। तो इस शो को हम आगे अपना बढ़ाएंगे, डॉक्टर निशा भार्गव जी की कविता से, उन पर्यावरण पे उनकी कविता है, उससे पहले मैं कुछ लाइनें बोलना चाहूंगी जो मेरी अपनी कविता की लाइनें हैं। देखो सावन आने लगा इसकी, मदमस्त हवाएं चलने लगी, नन्ही सी बूंदे पड़ने लगी, मदमस्त हवाएं चलने लगी, नन्ही सी बूंदे पड़ने लगी, धरती की सौंधी खुशबू से सांसों में नशासा छाने लगा, देखो सावन आने लगा। डॉक्टर निशा भार्गव जी, आप सुनाइए। थैंक यू मैडम दविंदर जी। सबसे पहले
बहुत ही प्रिय मित्र यहाँ पर डॉक्टर नीरू मेहता, जो खुद एक बहुत अच्छी कवित्री हैं, वो भी यहाँ पर आज हैं प्रेजेंट, तो उनका मैं स्वागत करती हूँ और आने के लिए धन्यवाद करती हूँ। मेरी प्रिय बहन मिसेस दीपा वो यहाँ पर हैं, और बहुत ही प्रिय मीनाक्षी राणा यहाँ पर हैं, उनका मैं धन्यवाद करती हूँ। तो मैं सबसे पहले जो कविता अपनी पढ़ना चाहूंगी वो है कुछ वक्त पृथ्वी के नाम। हम सब जानते हैं कि आज के समय में पर्यावरण का जो महत्व है उसको बहुत ज्यादा महसूस किया जा रहा है, खासतौर से इस कोरोना के समय में। तो पर्यावरण से मैं शुरुआत करना चाहूंगी। ये कविता है कुछ वक्त पृथ्वी के नाम। गीली मिट्टी की खुशबू, भीगी हुई सी एक शाम, मौसम की पहली बारिश कर रही है सलाम। तपती हुई जमी को मिला है कुछ सुकून, कागज की कश्तियों का पानी में है हुजूम। ओस सी पानी की बूंदें पत्तों पे हैं रुकी हुई, ओस सी पानी की बूंदें पत्तों पे हैं रुकी हुई, सावन की काली बदली बरसने को है झुकी हुई। सुकून देता है सबको, सुकून देता है सबको, रिमझिम बरसता सावन, सुकून देता है सबको, रिमझिम बरसता सावन, धरती की प्यास हरता, तन मन को करता पावन। मुझे याद है कभी बरखा झूमती हुई आती थी और धरा की संगत में बहुत दिन बिताती थी। अफसोस है, अफसोस है, मगर अब बदला इसका मिजाज है, कभी कभार ही आती है, शायद तबीयत नासाज है। हुआ यूं कि जब धरती पर जंगल कटने लगा तो सावन का खूबसूरत मौसम भी सिमटने लगा। इसको वापस लाने को कुछ जतन करना होगा, इसको वापस लाने को कुछ जतन करना होगा, धरती की बंजर गोद को पेड़ों से भरना होगा। आने वाले कल का आओ कुछ करें इंतजाम, आने वाले कल का आओ कुछ करें इंतजाम, आओ मिलकर करें कुछ वक्त पृथ्वी के नाम, आओ मिलकर करें कुछ वक्त पृथ्वी के नाम। धन्यवाद डॉक्टर निशा जी, आओ मिलकर करें कुछ वक्त पृथ्वी के नाम, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी सोच। धन्यवाद। इससे इसके बाद मैं डॉक्टर मंजू मिड्डा जी को इनवाइट करना चाहूंगी, पर डॉक्टर मंजू मिड्डा ने जो मुझे अपनी नज्म की, जो अपनी कविता की जो लाइंस भेजी थी वो मुझे पढ़ के बहुत अच्छी लगी, पर उसने मुझे बहुत पीछे लेके वो गई, मुझे बहुत कुछ याद आया कि मैंने मीना कुमारी की शायरी ये पढ़ी थी। एक मिनट लूंगी एक अपनी बात बताने के लिए कि मीना कुमारी की शायरी बहुत दर्द भरी शायरी उनकी, शायद मीना कुमारी जी की डेथ 1972 में ही हो गई थी और उसके 2-3 साल बाद गुलजार साहब ने उनकी एक नज्मों की, उनकी गजलों की एक पुस्तक पब्लिश करवाई थी, मीना कुमारी की शायरी। हम स्टूडेंट लाइफ में थे तब तो बहुत पढ़ी थी मैंने, वो खरीदी हमने पुस्तक और बहुत पढ़ी, और उस टाइम इतने दर्द भरी, इतना अच्छा लगा कि मुझे उसके बहुत शेर याद हो गए। तो उसका ही एक शेर, जैसे ही मैंने आप मैडम मंजू जी का वो देखी तो उसका एक ही शेर था, कतरा कतरा दिन बीता, धजी धजी रात कटी, जितना जिसका अंचल था उतनी ही सौगात मिली। तो मैं तब से सोचती थी कि कतरा कतरा, तब भी शायद इतना दर्द महसूस कर पाते थे, ये मुझे अभी फील हुआ कि मैं तब से सोचती थी कि कतरा कतरा कितना अच्छा वर्ड है और कैसे ये मेंशन हुआ है। तो आज जब मंजू जी की मैंने वो देखी तो मुझे लगा कि कितनी खूबसूरती से इस शब्द का प्रयोग किया है आपने। लम्हा लम्हा बर्फ की, लम्हा लम्हा बर्फ सी पिघल रही है जिंदगी, कतरा कतरा रेत सी फिसल रही है जिंदगी। डॉक्टर मंजू मिड्डा जी, थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू फॉर सच अ ब्यूटीफुल इंट्रोडक्शन। नॉर्मली आई एम नॉट दैट काइंड ऑफ अ पैसिव पर्सन, बट समटाइम्स यू फील लाइक दैट। सो लिखी है चंद लाइनें, इरशाद फरमाइए। लम्हा लम्हा बर्फ सी पिघल रही है जिंदगी, लम्हा लम्हा बर्फ सी पिघल रही है जिंदगी, खतरा खतरा रेत सी
फिसल रही है जिंदगी, बेसबब है रास्ते, बेसबब है रास्ते और सफर है ना तमाम, मंजिलें हैं लापता, दिखता नहीं कोई मकाम, सहरा है फैला दूर तक, कोई दरख्त सायादार हो, सहरा है फैला दूर तक, कोई दरख्त सायादार हो, थक चुके हैं पांव मेरे इस सफर की अब तो शाम हो, इस सफर की अब तो शाम हो, लम्हा लम्हा बर्फ सी पिघल रही है जिंदगी, कतरा कतरा रेत सी फिसल रही है जिंदगी। थैंक यू सो मच। थैंक यू डॉक्टर मंजू जी। इससे पहले कि मैं इनवाइट करूं डॉक्टर नवीला जी को, मैं बहुत बहुत थैंक्स करना चाहूंगी डॉक्टर मिसेस आशा शर्मा जी का, जो कल तक हमारे साथ थी, हमारी होस्ट थी, और वो बार बार सबको बेस्ट विशेस दे रही हैं और बहुत अप्रिशिएट कर रही हैं, शुरू से ही ऑनलाइन हमारे साथ हैं, तो मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, बहुत बहुत आभार प्रकट करती हूँ आपकी तरफ से भी, क्योंकि वो सबको जानती हैं, इसलिए और हमने सबको बेस्ट विशेस दे रही है, नॉट अ पर्टिकुलर टू मी बट ऑल्सो टू डॉक्टर नवीला एंड डॉक्टर मंजू एंड ऑल ऑफ अस। तो मैं नेक्स्ट डॉक्टर मंजू, डॉक्टर नवीला जी को इन्वाइट करना चाहूंगी, जिन्होंने माँ के ऊपर अपनी कविता लिखी है। माँ को हमने हमेशा ही धीरशील, त्याग और ममता की मूर्त करके जाना है, सभी कवियों ने इसके ऊपर लिखा है, पर इन्होंने डॉक्टर नवीला ने एक डिफरेंट व्यू, एक डिफरेंट पक्ष हमारे सामने पेश किया है। सौदागर माओ का वजूद मैं, सौदागर माओ का वजूद मैं, आत्महीन आपतनहीन सा मैं क्या बतलाऊं, वो लिज्जत सी की जिंदगी, वो लिज्जत की जिंदगी बता मैं कैसे झेल पाऊंगा, वो लिज्जत सी जिंदगी बता माँ मैं कैसे झेल पाऊंगा। डॉक्टर नवीला जी। जी देविंदर जी, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं माँ पर कविता पढ़ना चाहती हूँ। कविता पढ़ने से पहले मैं कुछ दो शब्द माँ शब्द पर कहना चाहती हूँ। माँ शब्द मात्र एक शब्द नहीं है, ये तो संस्कारों की बुनियाद है, और माँ वो मरहम है जो जख्मों के दर्द और दाग सभी धो मिटा देती है। बहुत अच्छा। वक्त बदल रहा है, वक्त बदलता रहेगा, लेकिन कुछ ऐसे भाव हैं, कुछ ऐसे आपके रिश्ते हैं जो समय बदलने के साथ बदलते नहीं हैं, और ना ही उनसे जुड़ी हुई अपेक्षाएं। माँ और बच्चे का वही रिश्ता है, बच्चा माँ से वही अपेक्षा करता है जो वो पहले करता था, आज भी करता है। उसे क्या चाहिए? माँ का प्यार, स्वार्थ, अपनत्व और माँ की ममता। इन्हीं भावों को मैंने अपनी कविता में दिखाने का प्रयास किया है कि बच्चा अपनी माँ से क्या अपेक्षा रखता है। माँ, वक्त की रफ्तार में रिश्तों की दहलीज पर, वक्त की रफ्तार में रिश्तों की दहलीज पर पांव यूं फिसलने लगे हैं, माँ कोख बेच कर सरोगेसी मदर बन रही है, माँ कोख बेच कर सरोगेसी मदर बन रही है, रिश्तों के नाम पर जख्म जीवन में नासूर रोप रही है। उस माँ ने सोचा ना इस माँ ने सोचा, सौदादारी में एक ने ममता बेच दी, एक ने ममता खरीद ली, अपनी अपनी देहदारी में जीवन शून्यता की भरपाई में आत्मीयता, ममता, त्याग, मानव चरित्र की पहचान, संस्कारों की पूंजी मेरी लूट ली। मैं कोई पौधा तो नहीं हूं, हाड़ मास का लौंदा तो नहीं हूं, मैं कोई पौधा तो नहीं हूं, हाड़ मास का लौंदा तो नहीं हूं, कहीं जन्म लूं, कहीं पलूं, अपने ही जड़ों से नोचा जाऊं, मैं भी कुछ देखूंगा अपने से, मैं भी कुछ समझूंगा अपने से, जिंदगी मेरे भी कुछ पहचान रचेगी, जिंदगी मेरे भी कुछ पहचान रचेगी,
वक्त के नए तकाजों में मेरी भी कुछ पहचान बनेगी, पर मैं कैसे पहचान बतलाऊंगा मेरे संगी साथी जब चमक भरी आंखों से धीर शील त्याग ममता की मूरत अपनी माँ का गुणगान करेंगे, मैं कितना बौनापन पाऊंगा। सौदागर माओ का वजूद में आत्महीन सा मैं क्या बतलाऊंगा, वो जिल्लत की जिंदगी बता माँ मैं कैसे झेल पाऊंगा, मैं कैसा अपाहिज हूं माँ मैं कैसे बता पाऊंगा, बता माँ मैं कैसे बता पाऊंगा। बहुत अच्छा एक्सप्रेशन डॉक्टर नवीला जी, डॉक्टर नवीला जी बहुत अच्छा एक्सप्रेशन, एक डिफरेंट व्यू आपने पेश किया आजकल टेक्नोलॉजी से या कुछ भी लेटेस्ट डेवलपमेंट से, जैसे सरोगेटेड मदर्स का आपने तो ये नहीं सोचा कि साइकोलॉजिकली उस बच्चे पे क्या असर होगा, वो उस बच्चे का मन आपने साइकोलॉजिकल पेश किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि माँ का हमारे सामने बहुत डिफरेंट व्यू है, ये बहुत है अपनी अपनी शून्यता भरते हैं, पर साइकोलॉजिकली एक बच्चे पे क्या असर होगा वो आपने जागरूक किया। थैंक यू डॉक्टर नवीला जी, थैंक यू, धन्यवाद। अभी मैं कविता पढ़ रही थी, मेरे सानी लॉ यहाँ पर मैं हैं, वो लाइव सुन रहे हैं मुझे, मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। एक डॉक्टर की जिंदगी बहुत डिफिकल्ट है, और उसमें से टाइम निकालना और इस तरह से बैठना और सुनना और साहित्य की पंक्तियों को सुनना तो बहुत बहुत डॉक्टर के लिए ऐसे कठिन समय में और इतने बिजी शेड्यूल में, मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। आगे बढ़ाते हैं जी। अच्छा अब मेरी टर्न है डॉक्टर नवीला जी, ठीक है मैं स्टार्ट करूँ। हाँ जी हाँ, मैं चाहती थी अभी तक हम जिनका मंच संचालक देख रहे हैं वो हमें सुनवा रही हैं, हमारा सुन रही हैं, मैं चाहती हूँ कि अब वो अपनी नज़म से हमें नवाजे। थैंक यू डॉक्टर नवीला जी, थैंक यू। मैं जो आज मैं नज़म पेश करने वाली हूँ बहुत गंभीर है, वो भी गंभीर है, वैसे माहौल ही गंभीर होता जा रहा है, हमारी सबकी ऐसी रचनाएं हैं, पर जो मैं पेश कर रही हूँ वो कोई भी अपने आप पे सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कृपया किसी भी कोई भी पर्सनल ना ले, मैंने बिल्कुल जनरल लिखा है वो नज्म पेश है जी, स्वागत है। सुना था सुख के हैं सब साथी, सुना था सुख के हैं सब साथी, क्योंकि हमेशा से ही हम सुनते हैं कि सुख के हैं सब साथी दुख में ना कोई, तो इसी भावना को लेकर मैंने लिखा है और कुछ थोड़ा बहुत पर्सनल एक्सपीरियंस भी होता है हर एक का। सुना था सुख के हैं सब साथी आज देख लिया, सुना था सुख के हैं सब साथी आज देख लिया, रंग बदलती है दुनिया कैसे आज देख लिया, सुना था सुख के हैं सब साथी आज देख लिया, रंग बदलती है दुनिया कैसे आज देख लिया। वो कभी जिनको राह दिखाई थी हमने, वो कभी जिनको राह दिखाई थी हमने, बदरा हुए कैसे आज देख लिया, वो कभी जिनको राह दिखाई थी हमने, बदरा हुए कैसे आज देख लिया। अगला शेर है, आईने की जरूरत ही क्या है, आईने की जरूरत ही क्या है, जरा मुसीबत में पर्दाफाश हुए कैसे आज देख लिया, आईने की जरूरत ही क्या है, जरा मुसीबत में पर्दा फाश हुए आज देख लिया। और अगला शेर मेरा बहुत पसंदीदा शेर, जो खुद लिख के कई बार वो शेर बहुत पसंद आता है, वो एक भ्रम था जिसमें जी रहे थे हम, वो एक भ्रम था जिसमें जी रहे थे हम, टूटा कांच की मानिंद कैसे आज देख लिया, वो एक भ्रम था जिसमें जी रहे थे हम, टूटा कांच की मानिंद कैसे आज देख लिया। और अगले दो शेयर मैंने उन वेल विशर्स के लिए लिखे हैं जो कभी भी किसी को मुसीबत में देख के कहते हैं कि ये तो गए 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 और खत्म हो गए, अब ऐसी दुआएं करते हैं, तो उनके लिए मैं कहना चाहूंगी, ढलता हुआ सूरज समझ लिया था जिसको, ढलता हुआ सूरज समझ लिया था जिसको, चमका है फिर उजियारा कैसे आज देख लिया, ढलता हुआ सूरज समझ लिया था जिसको, चमका फिर उजियारा कैसे आज देख लिया। और मक्ता है और मेरा पसंदीदा शेर,
दुनिया ने लाख किए सितम विंदर, दुनिया ने लाख किए सितम विंदर, कर्म उसने किया हम पे कैसे आज देख लिया। दुनिया ने लाख किए सितम विंदर, कर्म उसने किए हम पे कैसे आज देख लिया। सुना था सुख के हैं सब साथी, आज देख लिया। रंग बदलती है दुनिया कैसे कैसे, आज देख। रंग बदलती है दुनिया कैसे, आज देख लिया। बहुत सुंदर, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू मैम, थैंक यू जी। और इसके साथ ही मैं अगली अपने फिर डॉक्टर निशा भार्गव जी को इनवाइट करना चाहूंगी, जो माँ पे अपना डिफरेंट व्यू लेके आने वाली है कि माँ शब्द जिसके लिए सब कवियों ने लिखा है हमेशा से ही, चाहे किसी भी लैंग्वेज में हो, अपनी श्रद्धा के फूल, अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की है माँ को। मावा ठंडियां छावा आम कहा जाता है ये, मावा ठंडियां छावा, माँ ठंडी छाव है, माँ ठंडी हवा का झोंका है, माँ रातों की नींद है, बहुत कुछ माँ के बारे में किया गया है। हालांकि मैंने भी पंजाबी में ओ मेरी माँ सी एक कविता लिखी थी कि माँ अरशा विच है जा बैठी, ओ रब दे विच समा बैठी। माँ अरशा विच है जा बैठी, ओ रब दे विच समा बैठी। मैं रब नू कदे ना देखिया सी, मैं रब नू कदे ना देखिया सी, माँ रब दे नक्श बना बैठी। तो बहुत हद तक हमने सबने माँ को एक भगवान के रूप में चित्रित किया है। तो आज मैं डॉक्टर निशा भार्गव जी को इनवाइट करती हूँ, जो इतने अच्छे शब्दों में जिन्होंने मेंशन किया है, आज तेरे जन्मदिन पर मैं ये इजहार करती हूँ कि दुनिया में सबसे ज्यादा मैं तुझको प्यार करती हूँ। डॉक्टर निशा भार्गव जी, थैंक यू देवेंदर जी, आपने और नवीला जी ने माँ के बारे में बहुत अच्छे शब्द कहे। मैं उसको आगे बढ़ाते हुए माँ के जन्मदिन पर उनके जाने के बाद मैंने एक कविता लिखी थी, वो मैं सुनाना चाहूंगी। माँ तुम्हें जन्मदिन मुबारक हो, माँ तुम्हें जन्मदिन मुबारक हो। मुझको याद है वो बचपन के दिन, जब भी आता था मेरा जन्मदिन, तू मुझे प्यार से जगाती थी, अपना दुलार मुझ पर लुटाती थी, फिर नए कपड़े पहनाकर मुझको मंदिर ले जाती थी, मेरा मनपसंद खाना बनाकर, मेरा मनपसंद खाना बनाकर अपने हाथ से खिलाती थी। मैं बड़ी हुई विदा, मैं बड़ी हुई घर से विदा हुई, मायका पीछे छूटा मेरा, मगर फिर भी जन्मदिन से रिश्ता नहीं टूटा मेरा। तू मेरे जन्मदिन पर हमेशा मुझसे मिलने आती रही, प्यार का तोहफा और ना जाने क्या क्या साथ लाती रही। तूने मुझको जो सिखाया उसने किरदार बनाया मेरा, तेरी अधूरी ख्वाहिशों ने मुस्तकबिल सजाया मेरा। मैं तुझे उतना ही चाहती थी मगर ज्यादा बताती ना थी, अपना दिल खोल के कभी तुझको दिखाती ना थी। फिर एक दिन तू हम सबको छोड़कर हो गई रुखसत, फिर एक दिन तू हम सबको छोड़कर हो गई रुखसत। एक बार भी ये कहने की दी नहीं तूने मुझको मोहलत, आज तेरे जन्मदिन पर मैं ये इजहार करती हूँ कि माँ दुनिया में मैं सबसे ज्यादा तुमको प्यार करती हूँ, कि माँ दुनिया में मैं सबसे ज्यादा तुमको प्यार करती हूँ, माँ तुम्हें जन्मदिन मुबारक हो। डॉक्टर निशा भार्गव जी कि आपकी लाइनों ने सब सच में को छू लिया, कि कई बार ये होता है कि हम प्यार एक्सप्रेस नहीं करते, और बहुत खूब आपने लिखा आफ्टर मदर्स डेथ, माँ तुम्हें सबसे ज्यादा मैं तुम्हें प्यार करती हूँ। आपकी भावनाएं जरूर पहुंचेंगी, आपकी भावनाएं जरूर पहुंचेंगी और हम सब तक पहुंचेंगे, हम सबको। थैंक यू मैम। यहाँ डॉक्टर गुरदीप शर्मा मेरे हस्बैंड हैं, वो कह रहे हैं ब्यूटीफुल प्रेजेंटेशन, मैं उनका धन्यवाद करती हूँ। मेरे मेरे साथ मेरी बहुत अच्छी मित्र हैं डॉक्टर मिसेस सुमन महाजन, उनका मैं धन्यवाद करती हूँ। नजम है यहाँ पे, उनका धन्यवाद करती हूँ मैं, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू मैडम निशा जी। मैं मैडम मंजू जी से पूछना चाहूंगी, डॉक्टर मंजू से, वो अभी प्रेजेंट करना चाहेंगी, कुछ पेश करना चाहेंगी अपनी रचना, और अगर आपको करना चाहेंगे तो आप खुद ही बताइए उसके बारे में। सुन सकती है तो सुना देती हूँ। जरूर सुन सकती है, जरूर सुनेंगे, जरूर सुनेंगे।
वैसे तो आज निशा मैम को सुनने का और नबीला मैम को सुनने का और आपको सुनने का बहुत आनंद आ रहा है। मैं तो आराम से सुन रही हूँ। चलिए एक आप सुनाइए, अगर उसके बाद टाइम बचेगा तो हम इनसे बार बार सुनेंगे। छोटा सा आज के माहौल के ऊपर कुछ मैं कह रही हूँ, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। दौर है ये शोर का, हर आदमी कुछ कहना चाहता है। दौर है ये शोर का, जमाना है मुंह जोर का, कहाँ से लाऊं गीत वो जो बिन कहे ही तुम सुनो। नगाड़ों के माहौल में, नगाड़ों के माहौल में शब्दों की ताबड़ तोड़ में, कहाँ से लाऊं साज वो जो बिन बजे आवाज हो। मत के सागर जहन का, मत के सागर जहन का, ढूंढो कलश वो नूर का, बुलाओ नील कंठ को, पिए जहर जुनून का। इंसान बस इंसान हो, इंसान बस इंसान हो, हिंदू ना मुसलमान हो, खामोशी एक जुबान हो और रूह से पहचान हो। न तुम कहो न मैं कहूँ, न तुम कहो न मैं कहूँ, मगर रुके न गुफ्तगु बिना किन्हीं अल्फाज के, बातों का सिलसिला चले। आवाज साज पर, बे आवाज साज पर निशब्द गीत हो अगर, तो दिवेंदर मैम तो ऐसा गीत गाऊं मैं कि बिन कहे ही तुम सुनो, कि बिन कहे ही तुम सुनो। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत, बहुत सुंदर। डॉक्टर मनजू बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतनी अच्छी तरह से गा के सुनाया। जब जुबान नहीं बोलती, जब जुबान नहीं बोलती तो आंखें जुबान का काम करती हैं, और इतने खूबसूरत निशब्द निशब्द जब हम बोलते हैं तो सिर्फ रूह से रूह का मिलन होता है। बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत शब्द आपने और बहुत खूबसूरत आपने प्रेजेंट किया उसको। आगे मैं डॉक्टर नवीला सत्यदास जी को आमंत्रित करना चाहूंगी, वो अपनी कविता संघर्ष लेके हमारे सामने आ रही हैं। उनकी कविता की चंद पंक्तियां, सरसराती तेज हवाओं में, सरसराती तेज हवाओं में इस बेनाब की चादर से सर पांव ढांपने की तमाम कोशिशों में नाकाम, सोचता हूँ क्यों ना बना लूं इसी का परचम, हवा में लहराकर करूं आवाहन। डॉक्टर नवीला सत्यदास जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया देवेंद्र जी। मेरी कविता संघर्ष, जैसे कि आपने बताया, इस कविता से पहले मैं दो पंक्तियां आज के संदर्भ में कहना चाहूंगी। तुम जरूर। विकास का गुणगान गाओ, तुम विकास का गुणगान गाओ जब COVID-19 महामारी का दर्द, तुम विकास का गुणगान गाओ जब COVID-19 महामारी का दर्द, मजदूर के हिस्से तो गरीबी, मजदूर के हिस्से तो गरीबी, पेड़ के पत्ते सी झरझराने लगी है, पेड़ के पत्ते सी झरझराने लगे हैं। कविता है संघर्ष।
विकास की यह चादर मेरे हिस्से की इतनी छोटी है कि सर ढांपने का प्रयास करता हूँ पाँव उघड़ जाते हैं, और पाँव ढांपता हूँ तो सिर नंगा हो जाता है। क्या बात। न धूप धूल से बचा पाता हूँ, न टपटपाती बूंदों से, न धूप धूल से बचा पाता हूँ, न टपटपाती बूंदों से, नफरत की गर्मी सर्दी से बचने को मेरी बाजुएं करती रहती हैं तमाम कोशिश। नफरत की गर्मी सर्दी से बचने को मेरी बाजुएं करती रहती हैं तमाम कोशिश, मगर हर बार उघड़ा ही रह जाता हूँ। सरसराती तल्ख तेज हवाओं में इस बेनाप की चादर से देह को ढांपने की तमाम कोशिशों में नाकाम सोचता हूँ क्यों ना बना लूं इसी को परचम। सोचता हूँ क्यों ना बना लूं इसी को परचम, हवा में लहरा कर लगाऊं आवाज कि अपनी अपनी चादर से यूं ना उलझो, अपनी अपनी चादर से यूं ना उलझो, लाचारी डर और बेचैनियों में अकेले ना सिमटो। हाँ मैं उनको ये भी बताऊं, हाँ मैं उनको बताऊं, धरती में जो तूने उगाया बेशुमार अनाज, धरती में जो तूने उगाया बेशुमार अनाज, मगर मर जाते हैं कुपोषण भुखमरी से पीड़ित तेरे ही बच्चे, और बेकार सड़ जाता है गोदामों में जमा बेहिसाब अनाज। हाँ मैं उन्हें ये भी बताऊं, संघर्ष के लिए होती है जिस बाजुओं में जिस हौसले और हिम्मत की जरूरत। हाँ उन्हें मैं ये भी बताऊं कि बाजुओं में जिस हौसले और हिम्मत की जरूरत, वह भी तेरे ही पास है। और फिर चाहे वे लाख तेरी आशाओं को तार तार कर दें, तेरे इरादों को जुनूनी हल्लों से जख्मी कर दें, तू हौसलों के पैबंद लगाकर अपने अधिकार का परचम उठाए रखना, तू हौसलों के पैबंद लगाकर अपने अधिकार का परचम उठाए रखना, आंधियों में चिरागों को संकल्प की ओट देकर जलाए रखना, सोते हुए सपनों को जगाए रखना, सोते हुए सपनों को जगाए रखना। धन्यवाद जी, बहुत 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 डॉक्टर जी, बहुत शुक्रिया। सीरियस पर मैं आज ये सोच रही हूँ कि माहौल बहुत सीरियस होता जा रहा है, बहुत गंभीर है। मैं आपसे इसी मैं अनुरोध करूंगी, देवेंद्र जी से अनुरोध करूंगी, आप अपने मनमाफिक माहौल बनाइए, खुशगवार की माहौल बनाइए। अभी तो मैं भी आपकी राह पे चलूंगी, अभी तो मैं भी आपकी राह पे चलूंगी डॉक्टर नवीला जी, क्योंकि मैं भी अभी बहुत सीरियस कुछ कहने वाली हूँ, अभी सीरियस ही कुछ कहने वाली हूँ, उसके बाद देखेंगे माहौल खुशगवार बनता है। स्वागत है आपका, आपका ये स्वागत है। मैं उसके पहले मिसेज आशा शर्मा जी का धन्यवाद कर दूं, क्योंकि वो सबके लिए मैं पढ़ पा रही हूँ, सबके लिए बहुत खूबसूरत कमेंट्स कर रही है, नॉट ओनली फॉर मी, फॉर नवीला एंड फॉर मंजू, सबके लिए बहुत खूबसूरत कमेंट्स कर रही हूँ। लेकिन मैं कविता पढ़ने में इतनी मशगूल थी कि मैं अपने जो मुझे भोली नागपाल अभी जो आ रहे हैं नाम, मैं उनको देख रही हूँ। कुरुक्षेत्र क्षेत्र से मेरे बहन जी हैं भोली नागपाल, मैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, और उन सभी का मैं धन्यवाद करती हूँ। प्रवीण है, बहुतों के नाम मैं पढ़ नहीं पाई हूँ, जल्दी से स्क्रीन से सभी का धन्यवाद। देवेंद्र जी आप अपनी कविता शुरू में आती है, मैं अपनी कविता आज कविता मैं पढ़ रही हूँ, मेरा फसाना। जी, स्वागत है आपका। जो मेरी अपनी लाइफ पे बेस्ड है मेरा फसाना। जी। आज फिर जिंदगी का पहिया घूमा, आज फिर जिंदगी का पहिया घूमा, याद आ गया वो गुजरा जमाना, आज फिर जिंदगी का पहिया घूमा, याद आ गया वो गुजरा जमाना, कितने मस्त जिंदगी जा रही थी, नहीं था खुशियों का कोई ठिकाना। आज फिर जिंदगी का पहिया घूमा, याद आ गया वो गुजरा जमाना,
कितने मस्त जिंदगी जा रही थी, नहीं था खुशियों का कोई ठिकाना, अपनी ही धुन में जिए जा रही थी, अपनी ही धुन में जिए जा रही थी, जिंदगी जैसे सुरीला नगमा, बिन पंख के मैं उड़े जा रही थी, बिन पंख के मैं उड़े जा रही थी, रफ्तार का नहीं था कोई ठिकाना, अपने ही सपनों में जिए जा रही थी, अपने ही सपनों में जिए जा रही थी, नहीं था मेरा कोई अपना बेगाना, सब एक थे, अपने ही सपनों में मैं जिए जा रही थी, दिन ब दिन चोटियां चढ़े जा रही थी, दिन ब दिन चोटियां चढ़े जा रही थी, लगता था जैसे आसमान को छूना, दिन ब दिन चोटियां चढ़े जा रही थी, लगता था जैसे आसमान को छूना, कैसी ये आंधी चली अचानक, कैसी ये आंधी चली अचानक, 21 मार्च 1999 का दिन, मेरी जिंदगी का सबसे काला दिन, जिस दिन मेरा बहुत मेजर एक्सीडेंट हुआ था और जिसने मेरी लाइफ बदल दी थी। कैसी ये आंधी चली अचानक, कटे पंख पंछी जैसे गिरे धरा पर, कैसी ये आंधी चली अचानक, कटे पंख पंछी जैसे गिरे धरा पर, ठहर गया रफ्तार का पहिया, थम गई जिंदगी यूं मेरी जगह जगह, कैसी ये आंधी चली अचानक, कटे पंख पंछी जैसे गिरे धरा पर, ठहर गया रफ्तार का पहिया, थम गई जिंदगी यूं मेरी जगह जगह, ख्वाबों की दुनिया बिखर गई मेरी, ख्वाबों की दुनिया बिखर गई मेरी, जिंदगी अपने में सिमट गई मेरी, सपनों से निकलकर हकीकत को देखा, वक्त के थपेड़ों की मार मैंने झेली, जिंदगी का साज ही टूट गया मेरा, जिंदगी का साज ही टूट गया मेरा, खामोश हो गया मेरा तराना, रह गया मेरा संगीत अधूरा, जिंदगी बनी मेरी एक फसाना, जिंदगी का साज ही टूट गया मेरा, खामोश हो गया मेरा तराना, रह गया मेरा संगीत अधूरा, जिंदगी बनी मेरी फसाना, और इतनी उम्र में अब जो समझ में आया है, हम इंसान तो हैं बस माटी के पुतले, हम इंसान तो हैं बस माटी के पुतले, वो चाहे हंसा दे वो चाहे रुला दे, हम इंसान तो हैं बस माटी के पुतले, वो चाहे हंसा दे वो चाहे रुला दे, नहीं बस में कुछ भी मेरे मैंने विंदर, नहीं बस में कुछ भी जाना मैंने विंदर, सभी हाथ उसके, सभी हाथ उसके, सभी उसके दर पर, सभी हाथ उसके, सभी उसके दर पर। शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू जी, थैंक यू, एंड यू आर सो ब्रेव, बहुत बहादुर हो आप, आपने अपने से निकल वेल विशेस की वजह से, अपने वेल विशेस की वजह से, थैंक यू, बहुत आपने बहुत शक्ति से, अपनी आत्मबल से अपने आप को आगे निकाला, उस दुख की पीड़ा से निकले हैं, हम अपने उसके सारे, मैं हमेशा दुखा है आपको, मैं हमेशा दुख और पीड़ा मेंशन करना यहाँ यूजलेस लगता है, पर फिर भी मेंशन करूंगी कि मेरे राइट लेग के 9 ऑपरेशंस 9 सर्जरीज हो चुके हैं, पर मैं हमेशा कहती हूँ, जैसे कि सबकी माँ, माँ के लिए बहुत लिखते हैं, मैंने भी लिखा है, सबकी जननी माँ होती है, पर मेरा दूसरा जन्म है और मेरी दूसरी जननी मेरी बहनें और मेरे भाई भाभी हैं जिन्होंने मुझे संभाला था मुश्किल वक्त में, एक माँ ने जन्म दिया था पर संभाला सब अपने उन्होंने, सबकी वेल विशेज, सबकी गुड विशेज मेरे साथ थी। थैंक यू, थैंक यू ऑल जी जी। और मेरे मेरे नीस एना सिंह बार बार मुझे वो कर रही है, थैंक यू एना डियर, थैंक यू। अभी आगे बढ़ाते हैं, निशा भार्गव जी को मैं फिर इनवाइट करूंगी जो अपनी नज़म पेश करने वाली है, उससे पहले मैं चंद लाइनें अपनी नज़म की पेश करना चाहूंगी। कुछ पाना है तो चलो मंजिल की जानिब, कुछ पाना है तो चलो मंजिल की जानिब, मंजिल खुद को तो चल के पास आने से रही, कुछ पाना है तो चलो मंजिल की जानिब, मंजिल खुद तो चल के पास आने से रही, ठान लिया हो मकान जिसने पाने का, ठान लिया हो मकान पाने का जिसने, रास्ते की रोड़ियां भी उसे अटकाने से रही। यही भाव मुझे बहुत अच्छा लगे डॉक्टर निशा भार्गव जी ने अपनी कविता में पेश किए हैं। ये सच है कि मशक्कत के बिना मुकद्दर नहीं मिलता, ये सच है कि मशक्कत के बिना मुकद्दर नहीं मिलता, सपने देखे बिना सपनों का घर नहीं मिलता। डॉक्टर निशा भार्गव जी, थैंक यू डॉक्टर देवेंद्र जी। मैं धन्यवाद करना चाहूंगी मेरे बड़े सिस्टर इन लॉ हैं जीवन दीदी, मेरा बेटा है अक्षत शर्मा, मेरी बहुत ही प्यारी मित्र हैं डॉक्टर सीमा कन्वर,
और नजम है यहाँ मेरी बहुत अच्छी मित्र डॉक्टर प्रीति गंभीर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैडम रजिंदर कौर और आशा शर्मा जी का बहुत बहुत धन्यवाद, वो सबका हौसला बढ़ा रहे हैं। हो सकता है मैंने कुछ नाम मिस किए हों, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने बचपन से एक सपना देखा था कि मेरा एक सफेद घर होगा जिसके चारों तरफ एक बगीचा होगा, तो जब वो घर मुझे मिला ये कविता मैंने लिखी, उसका मैंने शीर्षक दिया है सफेद घर। इस तरह से है ये कि बहुत अमीर बनने का सपना नहीं था, बहुत अमीर बनने का सपना नहीं था, किसी महल का ख्वाब भी अपना नहीं था, एक खूबसूरत सफेद घर का ख्याल दिल में बसाया था, जिसे चारों तरफ बगीचे से सजाया था। मगर ये मालूम ना था वो घर कहाँ है, मगर ये मालूम ना था वो घर कहाँ है, मेरे ख्वाबों का वो शहर कहाँ है। उसे ढूंढते इस जीवन पथ पर हम चलते रहे, उसे ढूंढते इस जीवन पथ पर हम चलते रहे, न जाने कितने दिन साल और मौसम बदलते रहे। फिर ये देखा कि जीवन संघर्ष की कहानी है, कदम कदम कोई मुश्किल कोई परेशानी है। फिर एक दिन आखिर मुझे वो शहर मिल गया, फिर एक दिन आखिर मुझे वो शहर मिल गया, वहीं बगीचे में बना खूबसूरत सफेद घर मिल गया। तब ये जाना कि ये तो एक मुकाम है, तब ये जाना कि ये तो एक मुकाम है, जिंदगी मुख्तसर और छूने को अभी आसमान है। ये सच है कि मशक्कत के बिना मुकद्दर नहीं मिलता, ये सच है कि मशक्कत के बिना मुकद्दर नहीं मिलता, और सपने देखे बिना कभी सपनों का घर नहीं मिलता, और सपने देखे बिना कभी सपनों का घर नहीं। धन्यवाद। वेरी नाइस मैम, बहुत अच्छा है। डॉक्टर गगनदीप जी हमारे साथ आ गई हैं। डॉक्टर गगनदीप जी अगेन वेलकम। मुझे लगता है आप हमें जरूर कुछ सुनाओगे, सो आई वेलकम यू अगेन ऑन योर ओन चैनल वीविंग ड्रीम्स। थैंक यू सो मच। आप सुनाएंगी ना? डॉक्टर गगन के लिए मैंने एक शेर लिखा है, चंद लोग जो बड़े मशहूर होते हैं, चंद लोग जो बड़े मशहूर होते हैं, तजुर्बे में पत्थर ही वो मजबूत होते हैं। इतना कुछ कर रही हैं डॉक्टर गगनदीप जी, मैं रियली आई एम ए बिग फैन ऑफ योर्स कि इतना कुछ कर रही हैं और इस पोइट्री के फील्ड में भी अब तजर्बा कर रही हैं, भले ही खुद नहीं लिख रही पर अभी बहुत खूबसूरती से पेश कर रही हैं। नेक्स्ट जब हम करेंगे तो मैं उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर गगनदीप जी खुद का कलाम पेश करेंगे, तो आज मैं उनको रिक्वेस्ट करती हूँ कि अपने बारे में कुछ बताएं या अपने प्रोजेक्ट्स के बारे में अभी हमारे दर्शकों को सब बताएं और कुछ सुनाएं। डॉक्टर गगन, थैंक यू सो मच। अरे मैं तो नहीं लिखती हूँ देविंदर मैम, आपको पता है आई डोंट राइट, मैं लिखती नहीं हूँ। मुझे आप सबने सुन के बहुत अच्छा लग रहा है, और हाँ डेफिनेटली एक मैं बोरूर पोएम जरूर सुना रिसाइट करने की कोशिश करूंगी। मैं बहुत ज्यादा एंजॉय कर रही हूँ आप सबको यहाँ पे, इट्स माय ऑनर कि आप सभी यहाँ पे आए हो। विविंग ड्रीम्स ये सब आपका ही है, विविंग ड्रीम्स बड़ा अच्छा लगता है कि जब सब इतने लोग आते हैं जुड़ते हैं साथ में, इतने लोग हमें देख रहे हैं हर जगह जगह से, और हम लोग अपना टैलेंट जो सब इतने पोएट्स इतने अच्छे अच्छे आप पोएम्स सुना रहे हैं सब लोगों के बीच में, एवरीवन इज प्रेजिंग मैं, वो इतनी इतनी ज्यादा कमेंट्स आ रहे हैं आप सबके लिए, बड़ा अच्छा लग रहा है देख के। एक नीलम एंड विविंग ड्रीम्स, मैं सबको ये बताना चाहूंगी कि विविंग ड्रीम्स इज माय एंटिटी, जहाँ पे हम उसके थ्रू हम बुक्स भी लिखते हैं, विविंग ड्रीम्स के अंदर बुक्स लिखते हैं, देन उसके अपार्ट फ्रॉम देन हम कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, टॉक शोज कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में, और अब बिकॉज ऑफ दिस सीजन वी थॉट कि हमें बंद नहीं करना चाहिए टॉक शो, तो हमने ऑनलाइन टॉक शो शुरू कर दिया, एंड देन फिर देवेंद्र मैम के साथ आशा जी के साथ एक बड़ी बात हो रही थी, ये लोग अपनी पोएम्स सुना रहे थे, तो हमने सोचा ठीक है तो एक यहाँ पर भी हम गोष्ठी अरेंज कर देते हैं, इन पंजाबी में हमने करी कल, आज हिंदी में है, हो सकता है कल कोई इंग्लिश में भी करेंगे। मैं थोड़ी सी एक पोएम आज नीलम सक्सेना चंद्रा जी हैं, शी इज एन IAS ऑफिसर, ये पुणे में है,
जनरल मैनेजर पूना में, पुणे मेट्रो में. तो इनके बहुत सुंदर पोएम है, इन्होंने मेरे साथ एक बार शेयर करी थी, तो मेरे को तब बहुत अच्छी लगी. तो मैंने आज उनको दोबारा रिक्वेस्ट करी कि मैं मुझे वही पोएम आपकी दोबारा से सेंड करो, मैं वो रिसाइट करना चाहूंगी. डॉक्टर नीलम सक्सेना चंद्रा जी की पोएम है, वो ऐसी है. वेलकम. थैंक यू. लचकती डालियां लहराती नदियां, यही तो कुदरत का वरदान है. झूलते हुए गुल मुस्काती कलियां, यही तो मेरी धरती की शान है. उड़ते परिंदे हवाएं बल खाती, देखते थे हम सीना तान के. झूमती तितली लहरें बहकती, बसंती दिन थे वो भी शान के. कोरोना का प्रकोप रुकी जिंदगी, दुनिया सारी आज परेशान है. बेकार है कार मचा हाहाकार, मिट्टी में मिल गई सब शान है. सोचना हमें है विजयी है होना, फासला हमें अब तक तय किया. जीतेंगे हम सुनो, जीतेंगे हम सुनो, हमने है दम. जीते का एक दिन सारा भारत हमारा, बस यही बात तुम कभी न भूलना. कुदरत को करते रहना रोज नमन, कुदरत के बिना हम तो अधूरे हैं. महकता है उसी से बस ये जीवन, महकता है बस उसी से ये जीवन. थैंक यू सो मच डॉक्टर गगनदीप जी, बहुत अच्छा रचना भी बहुत सुंदर थी और आपने बहुत अच्छी तरह से रिसाइट किया. आपकी रेसिटेशन में वो जो शब्दों के भाव हैं, जो शब्द वो आपने उजागर कर दिए, बहुत अपने आप ही किया अपनी आपकी तरफ से ये. और नेक्स्ट टाइम हम उम्मीद करते हैं कि आप अपनी और रचना लेकर और इसमें इतनी ही खूबसूरती से आप पार्टिसिपेट करती रहेंगी हमेशा. थैंक यू डॉक्टर गगनदीप जी. अभी मैं आपको अपने के लिए, आज माहौल सीरियस है, मैंने पहले ही बताया था, जो एक रचना मैं एक नज्म पेश करने जा रही हूँ वो भी बड़ी सीरियस है. आज सारा कुछ ही सीरियस चल रहा है. अपनों के लिए किसी को वक्त ही कैप्टन साहब नैया को उबारिए ना थोड़ा, फिर आप वो भी नहीं. अपनों के लिए किसी को वक्त ही कब मिलता है, अपनों के लिए किसी को वक्त ही कब मिलता है, जो मिलता है अपने लिए वो भी कम मिलता है. तभी कहते हैं कि हमें अपने लिए वक्त नहीं है, किसी और को क्या दे. अपनों के लिए किसी को वक्त ही कब मिलता है, जो मिलता है अपने लिए वो भी कम मिलता है. सबकी खैरियत की दुआ सदा तुम किया करो, सबकी खैरियत की दुआ सदा तुम किया करो. अपने लिए ही मांगोगे तो सिला कम मिलता है. सबके खैरियत की दुआ सदा तुम किया करो, अपने लिए ही मांगोगे तो सिला कम मिलता है. अगला शेर है जो लिखने के बाद मेरे दिल को सच में बहुत छू गया है. कैसे बिछाई बैठे हैं बुजुर्ग आंखें राहों में, कैसे बिछाई बैठे हैं बुजुर्ग आंखें राहों में, ये देखने के लिए भी बच्चों को वक्त ही कब मिलता है. कैसे बिछाई बैठे हैं बुजुर्ग आंखें राहों में, ये देखने के लिए भी बच्चों को वक्त ही कब मिलता है. वक्त तो होता है, वक्त तो होता है, पर अपनी तरजीहात पहचान लो, अपनी प्रायोरिटीज देख लो आप. वक्त तो होता है पर अपनी तरजीहात देख लो, बूढ़े वालदेन का दर्जा सबसे ऊपर ही मिलता है. जो भी कोई लिखता है, कवि लिखता है, कोई भी लिखता है, माँ के ऊपर लिखता है, माँ बाप के ऊपर, सब सबसे पहले उसको दर्जा देते हैं, पर असलियत क्या है, असल में क्या होता है, हम वो जानते हैं. वक्त तो होता है पर अपनी तरजीहात देख लो, बूढ़े वालदीन का दर्जा सबसे ऊपर ही मिलता है. और मकता है संभल जाओ, संभल जाओ अपनी रफ्तार से जिंदगी में तुम विंदर, संभल जाओ अपनी रफ्तार से जिंदगी में तुम विंदर, वरना अपने बच्चों से ही शुरू फिर वही सिलसिला मिलता है. आज जैसा करोगे कल को वैसा ही मिलेगा. संभल जाओ अपनी रफ्तार से जिंदगी में तुम विंदर, वरना अपने बच्चों से ही शुरू फिर वही सिलसिला मिलता है.
शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। और अमेरिका से मेरे लिए बहुत अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं डॉक्टर अमिता जी के, डॉक्टर यहाँ से डॉक्टर मुश्तबा हसीन, डॉक्टर हरसिमरन के, सबके कमेंट्स आ रहे हैं। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है उनको, चाहे माहौल सीरियस है पर उनके कमेंट्स देख के हम खुश हो रहे हैं। थैंक यू ऑल। अभी मैं अभी ज्यादा फैन फॉलोइंग है, मैं वही देख रही थी, कमेंट बॉक्स तो भर ही जा रहे हैं अब सब, कितनी ज्यादा फैन फॉलोइंग है सभी इतना। ऑल बिकॉज ऑफ यू, क्रेडिट गोस टू यू मैडम। अगर ना हमें यहाँ लाए होते तो इतने कमेंट्स कहाँ से आते। बहुत अच्छा लगता है सबको कनेक्ट करके, बहुत अच्छा, मुझे बहुत अच्छा लगता है। अभी टाइम है ना, और डॉक्टर निशा जी से सुन सकते हैं ना। डॉक्टर निशा भार्गव जी, आप अपनी कविता अभी हमें सुनाइए। आपकी कविता है, इस जन्नत को लगी ये किसकी नजर, इस जन्नत को लगी ये किसकी नजर, कश्मीर के ऊपर है मैडम की कविता। इस जन्नत को लगी ये किसकी नजर, जाने कुदरत का कहर है या इंसान का जहर। इस जन्नत को लगी ये किसकी नजर, जाने कुदरत का कहर है या इंसान का जहर। डॉक्टर निशा भार्गव जी, थैंक यू देवेंद्र मैम। ये मैं कश्मीर जब मैंने देखा और उसके बाद जो टेररिज्म का दौर एक लंबा शुरू हुआ, तो उसने जो मेरे मन में एक कश्मीर का दर्द जो मैंने महसूस किया, उसे कविता के रूप में व्यक्त करा है। इसका टाइटल है कश्मीर का दर्द। पहाड़ों से है मेरा एक खूबसूरत रिश्ता, पहाड़ों से है मेरा एक खूबसूरत रिश्ता, मेरे सपनों में आके पास बुलाते हैं मुझे। बर्फ से ढकी सफेद चोटियों के हुजूम एक तस्कीन से सराबोर कर जाते हैं मुझे। मुझे याद है कश्मीर की घाटी की वो पहली झलक, हरी भरी वादियों से लिपटा सफेद आंचल, डल झील के बीचों बीच वो चिनार के पेड़, चश्मे शाही का वो पानी जो लगे आबे हयात, वो शालीमार और निशात में पेड़ों की बहार, वो शालीमार और निशात में फूलों की बहार, जैसे कुदरत कर रही हो खुशी का इजहार। झील के पानी में चमकता था जो चांद, अब वो धुंधला है लगा उसको ग्रहण। बिल्कुल, इस जन्नत को लग गई ये किसकी नजर, जाने जाने कुदरत का कहर है या इंसान का जहर, जाने कुदरत का कहर है या इंसान का जहर। ये वादियां बनी मासूम इंसानों की कब्रगाह, ये वादियां बनी मासूम इंसानों की कब्रगाह, बर्फ की चादर वतन के जवानों का कफन। दिख रहा चारों तरफ नफरत का अंजाम, इस शहर में कौन लाएगा अमन का पैगाम। कोई तो खुलूस में जोशे जुनू ले आता, कोई तो खुलूस में जोशे जुनू ले आता, सुलगती वादी में फिर से सुकून ले आता, सुलगती वादी में फिर से सुकून। आपका बहुत बहुत धन्यवाद गगनदीप मैम का मैं 2 मिनट लूंगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी, आपने इस इतनी अच्छी शाम इस इवेंट में मुझे शामिल किया, और अपने साथ नए दोस्तों से, डॉक्टर देवेंद्र कौर से, मंजू जी से, नवीला जी से, और इतने अच्छे श्रोता जो सभी का उत्साह बढ़ा रहे हैं, उन सबसे बातचीत करने का मिलने का मौका मिला। मैं आप सबको आमंत्रण देती हूँ MCM में आने के लिए, किसी दिन जब भी ये कोरोना का कहर कम हो, समय मिले, आप जरूर आइए और हम मिलकर बैठ के ये कविता पाठ करेंगे। मैडम आप ऐसी जल्दी की ऐसी परिस्थितियां, ऐसी हम दुआ करते हैं, ऐसी उम्मीद रखते हैं कि ऐसी परिस्थितियां बने। बिल्कुल आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया। कविता के बाद, कश्मीर के बाद एक शेर पेश करना चाहूंगी। या रब जहां में तू बस प्यार ही प्यार भर दे, या रब तू जहां में बस प्यार ही प्यार भर दे, नफरत की दीवार गिरा मोहब्बत से दामन भर दे, या रब तू जहां में बस प्यार ही प्यार भर दे। मैं डॉक्टर नवीला सत्यदास से पूछना चाहती हूँ कि वो अपना पेश करना चाहते हैं तो करें। तो जी, मैं पढ़ देती हूँ, पढ़ती हूँ। हाँ जी, वेलकम डॉक्टर। शुक्रिया शुक्रिया। कविता
कविता है औरत, औरत पर कविता है, घर की बुनियाद औरत, घर की बुनियाद औरत, शिरोधार्य रिश्ता माँ, माँ या की गाय, घर परिवार से बांधा और त्याग डाला, संस्कृति की गौरव बहन या की गाली का अंतरा, संस्कृति की गौरव बहन या की गाली का अंतरा, पान सा चबाया और थूक डाला, संतति की परिचायक पत्नी या की भोगशाला, संतति की परिचायक पत्नी या की भोगशाला, सपना सपना उसका रौंद डाला, परिवार की गरिमा बेटी, परिवार की गरिमा बेटी, अनचाही सी भावनाओं के वागजाल में विवाह के नाम पर दान कर डाला, और फिर बाजार में हर एक दुकान पर, और फिर बाजार में हर एक दुकान पर अर्धनंगी तस्वीर का चिपकाकर लेबल उपभोक्ता बाजार गर्मा डाला, भावनाओं का छद्मवेश ओढ़े, रिश्तों ही रिश्तों में बांधे, मगर रेशा रेशा नोच डाला, और इस पर बांधे ढोल पकड़े छुनछने, पीट रहे हैं बजा रहे हैं, हम हैं महान हमारी संस्कृति है महान, हम हैं महान हमारी संस्कृति है महान, और तू मूक बघिर सी देवी चंडी दुर्गा लक्ष्मी आदि के नामों से ठगी सी, और तू मूक बघिर सी देवी चंडी दुर्गा लक्ष्मी आदि के नामों से ठगी सी, उठ चल उठ कुछ तू अपनी जात से इंसाफ कर, उठ चल उठ कुछ तू अपनी जात से इंसाफ कर, तेरे वजूद से दुनिया बनी है, फिर क्यों पानी सी बर्तनों में ढली है, फिर क्यों पानी सी बर्तनों में ढली है, तेरे नन्हे रूपों में तेरे ही खून की रवानी, तेरे नन्हे रूपों में तेरे ही खून की रवानी, तू इन्हें दिशा दे इन्हें जगा दे, नई समझ नई समझ का नई समझ नई दिशा दे, दुनिया बदल जाएगी तेरी दुनिया बदल जाएगी, तेरी दुनिया बदल जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया, एक और बहुत खूब मौका देने के लिए, कविता पढ़ने के लिए, बहुत यथार्थवाद, बहुत सच्चाई आपने पेश की कि हम चाहे जितना मर्जी ऊपर जाए, जितनी मर्जी बड़ी बड़ी बातें करें, पर सच्चाई कुछ सही और, लेकिन देह से ज्यादा अभी तक भी कुछ नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, डॉक्टर गगनदीप जी आप कुछ फिर रिसाइट करना चाहेंगे? अरे अरे नहीं, बस मैं तो देख रही थी, मेरे तो बस का नहीं है, आप लोग हर रोल में देख रहे हैं, सभी डॉक्टर्स सभी प्रोफेसर्स टीचर्स और मतलब साइंस बैकग्राउंड भी हर तरह का, और फिर भी बिकॉज पोएट्री के लिए इतनी इमोशंस चाहिए, मैं हूँ इमोशनल पर मुझे ऐसे नहीं लिखना था, मैं तो एंजॉय कर, हो सकता है कि आप दो चार बातें कर लीजिए, पोएट्री हो जाएगी। अरे स्वीट, सही कहा, बिल्कुल सही कहा, जिसके पास संवेदनाएं हैं कविता बस बन जाती, जहाँ संवेदनाएं हैं कविता वहाँ खड़ी है, तो प्रैक्टिस है, संवेदनाओं से कहेंगे वही कविता है। अरे मैम ताली बजाने के लिए कोई चाहिए होता है, कुछ वाह वाह बोलने के लिए भी कुछ चाहिए होता है, सभी आते बैक बेंचर्स उस केस में। आपका ये बहुत बड़ा काम है कि आप इस तरह से साहित्यिक प्रयास कर रही हैं, और ये एक समाज का एक प्रति बहुत बड़ा दायित्व है कि हम समाज को समाज से परिचित करा रहे हैं, ये बहुत बड़ा दायित्व है जो आप कर रही हैं, आप कर रही हैं। अभी मैं मैडम करना बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बिल्कुल सही कह रहे हैं,
हाँ, हम लोग कविता क्या है, हम तो जो अव्यवस्थित है उसको बता रहे हैं, लेकिन आप अव्यवस्थित को व्यवस्थित कर रही हैं और उसको ऑर्गेनाइज कर रही हैं, ये बहुत बड़ी बात है। थैंक यू सो मच, मैं वही देख रही थी इतना अच्छा सब लोग। एक बार मैं टॉक शो भी अभी जैसे बीच में अभी दो तीन कमेंट्स आए हैं, किसी ने अभी यहाँ पे कहा था कि म्यूजिक का भी एक प्लान करना चाहिए, डेफिनेटली आप सजेस्ट करिए व्हाटएवर, जैसे भी आपको एक टॉक शो का भी मैं बताना चाहूंगी, टॉक शो हम करते रहते हैं यहाँ पे, अभी जैसे अब नेक्स्ट वीक ऑल्सो हमारा, अब जैसे सभी आप प्रोफेसर ही है, हम टीचर्स को बहुत इन्वाइट करते हैं, प्रोफेसर को यहाँ पे बहुत इन्वाइट करते हैं, किसी ना किसी अध्यापक को कोई पूछ रहा है, अध्यापकों को कौन पूछ रहा है, मैं टीचर हूं, मैं खुद के लिए भी अंडरस्टैंड लाइन में चले गए हैं, ये बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। डॉक्टर नवीला जी, हम आप अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं, कहीं ये है कि हमारे व्यूअर्स हमारी बातों से बोर ना हो जाएं, तो मैं डॉक्टर मंजू से पूछना चाहूंगी कि वो कुछ सुनाना चाहेंगे, डॉक्टर मंजू बिंदा जी सुनना चाहूं, अच्छा चलो सुनिए, चलो फिर मेरे से सुनिए अभी जो शेर सुनाया था कश्मीर की एक कविता के बाद मैडम की, मैडम निशा भारती की, वही आपको पूरी नज़्म सुना देती हूँ। यार अब जहाँ में तू प्यार ही प्यार भर दे, यार अब जहाँ में तू बस प्यार ही प्यार भर दे, नफरत की दीवार गिरा मोहब्बत से दामन भर दे। अगला शेर है, कोई रुसवा ना हो, कोई रुसवा ना हो जहाँ, बस अमन व अमान कर दे, भूखा रहे ना कोई जहाँ में, भूखा रहे ना कोई जहाँ में, ये वरदान दे दे। और मेरा बहुत पसंदीदा शेर, कोई इंसान ना खौफ जदा हो, कोई इंसान ना खौफ जदा हो, ऐसा तू कुछ कर दे, ईश्वर को बोला है तू, कोई इंसान ना खौफ जदा हो, ऐसा तू कुछ कर दे, कच्ची कली ना मिचले कोई, ऐसा सब्र तो दे दे, कोई इंसान खौफ ज़दा हो, ऐसा तू कुछ कर दे, कच्ची कली न मिचले कोई, ऐसा सब्र तो दे दे, खौफ का साया फेंक दिलों में तू खूबसूरती भर दे, खौफ का साया फेंक दिलों में तू खूबसूरती भर दे, ऐसे हसीन ख्वाबों की बस तू तामील कर दे, खौफ का साया फेंक दिलों में तू खूबसूरती भर दे, ऐसे हसीन ख्वाबों की बस तू तामील कर दे। और मकता है, दे सकूं सकून जहां को, मैं अपने लिए दे सकूं सकून जहां को, ये वरदान दे दे, ए ईश्वर दे सकूं सकून जहां को, ये वरदान दे दे, मेरी कलम से मोहब्बत के पैगाम का तू भर दे, दे सकूं सकून जहां को, ये वरदान दे दे, मेरी कलम से मोहब्बत के पैगाम का तू वर दे, मेरी कलम से मोहब्बत के पैगाम का तू वर दे, यार अब जहां में तू बस प्यार ही प्यार भर दे। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर नवीला, हम बात को कंटिन्यू कर रहे थे, अभी हम लोग बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो, टीचर्स ही तो नेशन, टीचर्स से ही बाकी सारे प्रोफेशंस आ गए, टीचर्स नहीं है कोई इंजीनियर नहीं होएगा, कोई डॉक्टर नहीं होएगा, कोई डिजाइनर नहीं होएगा, तो डेफिनेटली इवन आई एम बीइंग द टीचर, तो हम लोग भी क्या करते हैं, हम टॉक शो पे टीचर्स, अभी नेक्स्ट ट्यूजडे अगेन वी आर कमिंग ऑन अ, वी आर ऑर्गेनाइजिंग अ टॉक शो जहां पे टीचर्स, वी हैव प्रोफेसर्स, उसमें प्रिंसिपल्स को हम बुला रहे हैं, इनवाइट कर रहे हैं, जैसे बहुत जरूरी है एक थीम को लेके, वी आर कमिंग ऑन ट्यूसडे, स्टेप्स टू इंक्रीज द सेल्फ कॉन्फिडेंस इन इन द पीपल, और वो लेके हम आगे आ रहे हैं, एंड वी रियली वांट कि जितने भी हमारे साथ आज हैं व्यूवर्स हैं, दोबारा से हमारे साथ ट्यूजडे को वो अगर ऐड होंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा ये देख के, क्योंकि टीचर्स को आगे लाना बहुत जरूरी है, टीचर्स देयर आर समथिंग लाइक पेरेंट्स, वो पीछे रह के बाकी सबको आगे प्रमोट करते हैं, और मेरी यही, जैसे अभी मैम बता रहे थे, मेरी यही कोशिश होती है कि टीचर्स को भी आगे किसी ना किसी, और इनकेस आप में से भी कोई आगे टॉक शो में भी पार्टिसिपेट करना चाहेगा, यू आर मोस्ट वेलकम, लेट मी नो एंड वी विल ऑर्गेनाइज
that also. And I think with that we would come to the ek Nisha ma'am jo si yahan par hai ek main batana chahungi sabko MCM ki ma'am aapne baat kari thi main bhi MCM ka hi product hu jaise maine bataya aur aapse milke itna acha laga alumni meet pe mujhe yaad hai jab hamare time to इतनी बड़ी बिल्डिंग मतलब बिल्डिंग तो ठीक है इतना इतना बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर जितना अब आप लेकर आए हैं इतना नहीं था कैंटीन वही और छोटी सी टक शॉप अब जिस टाइम जब मैं आई देख के इतना अच्छा लगता है इतनी नई नई चीजें आपने ऐड करी है बहुत अच्छा लगता है मेरे स्ट्रिक्टनेस आई होप अभी भी वैसी ही हमारे टाइम डॉक्टर पहले जैसा आपको पता है समय नहीं रहा समय के साथ थोड़ा हो गया है और बहुत अच्छी टीम है हमारी और सारी टीम मिलकर ये काम कर रही है इसीलिए संस्थान मिसेस दे महाजन होते थे वहां जब मैं पढ़ती थी और जब मैंने वहां पे पढ़ाया भी बाय गॉड्स ग्रेस मुझे चार सेशंस वहां पढ़ाने का चांस मिला एंड पढ़ाया भी मैंने अराउंड 1998-1999 में और तब भी मिसेस दे महाजन थे मुझे याद है हमारे प्रिंसिपल होते थे अच्छी खासी स्ट्रिक्टनेस और हम लोग मैम इंजॉय भी करते थे बीइंग स्टूडेंट्स हमें बुरा नहीं लगता था और अब जैसे आप बता रहे हो अब हम स्टूडेंट्स को इतना नहीं कह सकते नाउ आई बीइंग अ टीचर आई रियलाइज कि अब हमें थोड़ा सा लिबरल होना बहुत जरूरी है बहुत अच्छा लगता है अपने समय की मांग है कि बच्चों के साथ लिबरल हुआ जाए डॉक्टर गगन लेट्स नॉट बी पर्सनल हमें हमारे व्यूअर्स कहीं हमारी बातों से तंग ना आ जाए तो लेट मी फिनिश जो माय प्लेजेंट बिल्कुल भी पर्सनल नहीं है क्योंकि हम अगला टॉपिक जो लेकर आ रहे हैं I would like to announce everyone कि हम अगला टॉपिक लेकर आ रहे हैं वहां पे हम स्टूडेंट्स को और टीचर्स को एक पैनल पे लेकर आएंगे जहां पे दे विल बी अ हेल्दी डिस्कशन बिटवीन द स्टूडेंट्स एंड द टीचर्स वो मेरा मोटिव है क्योंकि अब जरूरत है कि जैसे हमेशा हम लोग बात करते हैं जनरेशन का ऑन कि एक तरह से हमें एक दूसरे को अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी है so this is I'm trying to say just in case our viewers also the next topic of our talk show would be the generation gap between the seniors and the juniors wo bahut zaruri hai wo hum lekar aa rahe hain so in case koi teacher hamare sath abhi aana chahenge and you are most welcome to join us and now I think we have come to the conclusion of the thank you so much Dr. हाँ तो इसमें मैं आपके अरे बहुत ध्यान से सुनती हूँ और मुझे सच में बहुत इंटरेस्ट होता है और सबसे रिक्वेस्ट करूंगी डॉक्टर निशा भार्गव जी से डॉक्टर नवीरा सत्यदास से डॉक्टर मंजू मिड्डा से ये भी आपके टॉक शो के साथ जुड़े सुने एज आई ऑलवेज डू डॉक्टर मंजू आप कुछ कहना चाह रहे थे मैं ये कह रही थी कि नबीला ने बोला ना कि आप टीचर्स को प्रमोट कर रहे हो दिस इज अ वेरी गुड थिंग उसका कारण ये है नबीला का कहने का कि टीचर्स को तो 45 मिनट के बाद स्टूडेंट सुनने को तैयार नहीं होते आप उनको सुनने का मौका दे रहे हो बहुत जरूरी है ऐसी बात है 45 मिनट तो जरूर बोले हमेशा लालई रहते हैं आज आपने देखा देवेंद्र जी के स्टूडेंट्स कितने इनके साथ हैं बहुत सारे बच्चे हैं वो जुड़े रहते हैं जुड़े रहते हैं और समय के साथ साथ जो है लाइबिलिटीज बच्चों की बदल जाती हैं अपने अपने फील्ड में बदल जाते हैं तो वो भी हमें समझना चाहिए हमें सो Let me perform my pleasant duty. I'm very thankful to you, all the participants, Dr. Nisha Bhargav ji, Dr. Navina Satyadas ji, Dr. Manju Mitra ji. Itna acha man sanchar ke liye. Bahut bahut dhanyawad. Dhanyawad, Madam Gagan ji, Gulati ji ka bahut bahut dhanyawad. Let me finish it up. I'm very thankful to Dr. Gagan Deep Kaur Gulati ji for inviting us all and giving us the platform. And yes. I'm very thankful to Living Dreams YouTube channel. Gagan Deep ji, hamari awaaz diye Devinder ji ko bhi.
entire team of weaving weaving dreams. हम जो आगे पर्दे पे काम कर रहे हैं और जो हमारे पीछे technicians काम कर रहे हैं, जो weaving dream के madam का और बहुत staff है जो हमारे पीछे काम कर रहा है, मैं उनके भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ. और once again very much बहुत बहुत thankful हूँ, तहे दिल से थैंकफुल हूँ डॉक्टर गगनदीप गुलाटी जी का, जिन्होंने हमें ये मंच प्रदान किया है आज. एक एक नई तरह से लोग हमारे साथ जुड़ गए हैं, सिर्फ नॉट ओनली फ्रॉम इंडिया, फार ऑफ प्लेसेस फ्रॉम इंडिया एंड फ्रॉम अमेरिका. आज तो अमेरिका से बहुत लोग जुड़े हुए थे, फ्रॉम कैनेडा एंड फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया. सो आई एम वेरी थैंकफुल ऑल द व्यूअर्स हु आर विद अस फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग टिल द एंड. सो थैंक यू वंस अगेन ऑल ऑफ यू, जिनके नाम लेना हम भूलते हैं कोई भी, तो उन सबका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया. और इसी उम्मीद के साथ खत्म कर रहे हैं आज कि मैडम गगनदीप जी बहुत जल्दी दोबारा वापस बुलाएंगी. थैंक यू मैडम गगनदीप जी, थैंक यू सो मच मैम, थैंक यू, बिग थैंक्स टू ऑल ऑफ यू, डॉक्टर निशा, डॉक्टर नबीला, डॉक्टर देविंदर, डॉक्टर मंजू मीना, रियली थैंकफुल टू यू. एंड देविंदर मैम आपने बहुत अच्छे से मॉडरेट करा सेशन, वेरी थैंकफुल टू यू. And one more thing, अब जाते जाते जैसे हमेशा big thanks and with the same expectation that I would be inviting you again next time, I would really am really sure कि आप सब फिर से हमारे साथ जुड़ेंगे. And to the viewers, जैसे भी मैम ने बोला कि students class में नहीं सुनते इतना, but I'm really sure कि आज हम लोग बोर नहीं हुए, मैं तो नहीं हुए, मेरे सब teachers यहाँ पे, मैंने तो बहुत enjoy करा जबकि मुझे poetry ज्यादा नहीं आती. And one more thing, जैसे हमेशा होता है कि I would request all the viewers who are watching us, हमेशा आप हमें ऐसे ही देखते रहिए और हमें मोटिवेट करने के लिए जस्ट एक क्लिक ऑन द सब्सक्राइब बटन एंड सब्सक्राइब द चैनल, हमें अच्छा लगता है. और प्लीज सेंड अस योर फीडबैक जस्ट इन केस. अभी हमें मैंने 3-4 नए टॉपिक्स बता दिए जो हम अगले हफ्ते लेकर आ रहे हैं, उसके एक्स्ट्रा अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप कोई हमारे से टॉपिक्स एक्सपेक्ट करते हैं, लेट अस नो. थैंक यू सो मच, बाय बाय, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मैम, थैंक यू. So this was the Kavya Goshti जो हमने second time organize करी थी. I'm really thankful to Devinder ma'am, Dr. Manju Mitha, Dr. Nisha Bhargav and Dr. Naveena for being present here. बहुत अच्छा लगा इन सबको सुन के, इतनी emotions थी इनके points में. बहुत अच्छा लगता है कि when especially जब women और वो भी teachers जब आगे आके अपने emotions शेयर करते हैं, और जैसे मैंने यही बोला कि एक प्लेटफॉर्म बहुत जरूरी है. एंड इफ एट ऑल मैं छोटा सा कोई काम कर पा रही हूँ, थोड़ा सा प्लेटफॉर्म देने के लिए, इन सबके साथ शेयर करने के लिए, मेरे लिए बहुत ऑनर की बात है, बिकॉज वीविंग ड्रीम्स सिर्फ मेरा नहीं, हम सबका है. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. आई कैन सी सो मेनी पीपल जो हमेशा हमारे साथ जुड़ते हैं, आज भी जुड़े हुए हैं. एंड वी एक्सपेक्ट यू टू ज्वाइन अस अगेन ऑन ट्यूजडे. हम यूट्यूब पे ही हमने इनवाइट का लिंक डाल दिया है, जस्ट चेक इट आउट एंड जॉइन अस ऑन ट्यूजडे. आई एम रियली श्योर दैट इट वुड अगेन बी अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉक. वी गॉट टू प्रिंसिपल्स एंड वी गॉट टू प्रोफेसर्स जॉइनिंग अस एंड दे वुड बी लॉट्स ऑफ फन ऑल्सो. सो डू जॉइन अस ऑन ट्यूजडे. थैंक यू सो मच फॉर नाउ, एंड यस डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू चैनल. बाय बाय फॉर नाउ.